أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جزاك الله خيرا. السلام علیکم بیٹا، کیا حال ہے آپ سب کا؟ خیریت سے ہیں بیٹا؟ جس طرح آپ لوگوں کو پتا ہے کہ پاکستان میں لاک ڈاؤن کی سچویشن ہے اور آپ لوگوں کی کلاسز وائنڈ اپ ہو گئی، لیکن ہم لوگ آپ کے ایگزام نہیں لے سکے، آپ کو ریویژن نہیں کروا سکے. تو آپ کو ریویژن کروانے کے لیے ایم سی سی ایس نے یوٹیوب چینل کے ذریعے لیکچرز کو ریکارڈ کروانے اور اپلوڈ کرنے کا سلسلہ اسٹارٹ کیا ہے. انشاءاللہ آپ کے تمام سبجیکٹس کے لیکچرز یوٹیوب چینل پر اپلوڈ ہو جائیں گے. میرا نام انعام الحق ہے اور ایم سی سی ایس اڈیالہ روڈ کیمپس کا پرنسپل ہوں، اور مجھے جو بی کام ون کی رسپانسبلٹی دی گئی ہے وہ ہے انٹروڈکشن ٹو بزنس. انٹروڈکشن ٹو بزنس آپ لوگ آلریڈی پڑھ چکے ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کا کورس کمپلیٹ ہو چکا ہے، لیکن اس کی ریویژن رہتی تھی تو میں نے ایک کوشش کی ہے کہ آپ لوگوں کو ریوائز کروا سکوں. پھر بھی اگر کوئی پرابلم ہوتا ہے تو آپ جس مرضی کے کیمپس کے اسٹوڈنٹ ہیں آپ مجھ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور جو آپ کے ٹیچرز ہیں جنہوں نے آپ کو پورا سال انٹروڈکشن ٹو بزنس کا سبجیکٹ ٹیچ کیا آپ ان سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. میری کوشش ہے کہ آپ کے جو پیپر پوائنٹ آف ویو سے امپورٹنٹ کوشچن ہیں، پوری بک کے تقریباً 18 to 20 کوشچن بنتے ہیں، وہ تمام کوشچن میں آپ کو ریوائز کرواؤں. تو ایک دفعہ گو تھرو کریں گے ہم ان تمام کوشچنس کو، اور پھر بھی اگر کوئی پرابلم ہوتا ہے تو آپ اپنے ٹیچر سے رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو فرسٹ چیپٹر اسٹارٹ کروانے جا رہا ہوں جس کا نام ہے کانسیپٹ آف بزنس، ٹھیک ہے. اس میں آپ کو بزنس کے کانسیپٹ کے بارے میں بتایا گیا کہ بزنس کیا ہے، ٹھیک ہے. تو بیٹا تھوڑا سا ریکال کریں، سوچیں کہ بزنس کیا ہے. آپ کے ٹیچر نے آپ کو پڑھایا ہوا ہے، ایک منٹ کے لیے سوچیں تھا، اس کے بعد میں پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ بزنس کیا ہے. جی، تو آپ کے ذہن میں آ رہا ہے کہ بزنس کیا ہے؟ آپ کے ٹیچرز نے ڈیفائن کیا ہوگا کہ ایسی ایکٹیویٹی، ایسی لیگل ایکٹیویٹی جو کہ ایک بزنس مین کرتا ہے، کس مقصد کے لیے کرتا ہے؟ پروفٹ کمانے کے لیے. کچھ یاد آیا آپ کو؟ اینی لیگل ایکٹیویٹی وچ از ڈن فار دا پرپز آف ارننگ پروفٹ از کالڈ بزنس. کوئی بھی کام جو کہ پیسہ کمانے کے لیے کیا جاتا ہے اس کو ہم بزنس کہتے ہیں. آپ لوگ ایک دفعہ کورس آلریڈی کمپلیٹ کر چکے ہیں، آپ کو پتا ہے بزنس کی مختلف فارمز ہوتی ہیں. آپ کے کورس میں تین طرح کی فارمز ہیں، ایک کو ہم سول ٹریڈرشپ کہتے ہیں، دوسرے کو ہم پارٹنرشپ کہتے ہیں، اور تیسرے کو کمپنیز، جوائنٹ اسٹاک کمپنیز. تو یہ تمام بزنسز کس مقصد کے لیے کیے جاتے ہیں؟ پروفٹ کمانے کے لیے. اچھا، اگر کوئی انلیگل بزنس ہوگا تو اس کو ہم بزنس نہیں کہیں گے، اگر انلیگل ایکٹیویٹی ہوگی تو بزنس کی ڈیفینیشن میں نہیں آئے گی، اور اگر کوئی ایکٹیویٹی جو کہ لیگل ہے لیکن وہ پروفٹ کمانے کے لیے نہیں ہے، فار ایگزامپل لوگوں کی ویلفیئر کے لیے ہے، ٹھیک ہے، جیسے کہ نان پروفٹ میکنگ آرگنائزیشن ہوتی ہیں، عیدی والے ہو گئے، شوکت خانم میموریل ہاسپٹل ہو گیا، ٹھیک ہے، اسی طرح سہارا فار لائف ہے، سہارا ٹرسٹ ہے، خدمت فاؤنڈیشن ہے، یہ تمام لوگ کیا کرتے ہیں؟ یہ لوگوں کو ویلفیئر پرووائڈ کرتے ہیں، چیریٹیبل انسٹیٹیوٹس ہوتے ہیں، اور ان کا مقصد پروفٹ کمانا نہیں ہوتا. تو بزنس میں وہ ایکٹیویٹیز آئیں گی جو جن کا مقصد کیا ہے؟ پروفٹ کمانا ہے. بات کلیئر ہوگی؟ اچھا، پھر آپ کی بک میں مزید اس کو ڈیفائن کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ ایکٹیویٹیز دو طرح کی ہوتی ہیں، ایک کو ہم اکنامک ایکٹیویٹیز کہتے ہیں اور دوسرے کو ہم نان اکنامک ایکٹیویٹیز کہتے ہیں. اکنامک ایکٹیویٹیز کون سی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں؟ وہ ایکٹیویٹیز جو کہ پیور پیسہ کمانے کے لیے ہوں ان کو ہم اکنامک ایکٹیویٹیز کہتے ہیں، وہ ایکٹیویٹیز جن سے آپ کی فائنینشیل پوزیشن چینج ہوتی ہے، وہ ایکٹیویٹیز جو آپ کرتے ہیں کس مقصد کے لیے؟ دولت کمانے کے لیے، ٹو ارن ویلتھ، ویلتھ کمانے کے لیے آپ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ایسی ایکٹیویٹیز کو ہم اکنامک ایکٹیویٹیز کہتے ہیں. اس کے اپوزٹ نان اکنامک ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، وہ ایکٹیویٹیز جو آپ پیسہ کمانے کے لیے نہیں کرتے بلکہ آپ کیا کرتے ہیں؟ اپنی سیٹسفیکشن کے لیے کرتے ہیں، ان کو ہم نان اکنامک ایکٹیویٹیز کہتے ہیں. فار ایگزامپل آپ نے نماز پڑھی، آپ کو ایک ذہنی سیٹسفیکشن حاصل ہوگی، ٹھیک ہے، یہ آپ کی نان اکنامک ایکٹیویٹی ہے. آپ نے کوئی کام کیا جس سے آپ نے کسی کو فائدہ پہنچا دیا، کسی کی ویلفیئر کر دی، یہ بھی
नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है। इसी तरह आपने किसी गरीब की मदद की, उसको कोई पैसे दे दिए, ये भी एक नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है। फिर कुछ लोग जो अपने मुल्क की आजादी के लिए काम करते हैं, जहाद करते हैं, अब जहाद की एक्टिविटी भी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है। ठीक है, तो इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज में डिफरेंस समझाने के लिए मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। फॉर एग्जांपल, मैं आप लोगों को टीचिंग कर रहा हूँ, ठीक है, मैं आपका टीचर हूँ। अगर मैं टीचिंग करता हूँ पैसा कमाने के लिए, मैंने आप लोगों को टीच किया और उसके अपोजिट मैंने आप लोगों से ट्यूशन फी ली, तो ये मेरी इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी। लेकिन अगर कोई स्टूडेंट जो कि ट्यूशन फी अफोर्ड नहीं कर सकता, मैं उसको भी टीच करता हूँ, मैं कहता हूँ ठीक है बेटा कोई मसला नहीं, आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी स्टडीज हैं, ठीक है आप मेहनत करें, हम आपको पढ़ाएंगे और विदाउट एनी ट्यूशन फी हम आपको टीच करेंगे। ठीक है, तो अब ऐसा स्टूडेंट जो कि ट्यूशन फी नहीं दे सकता था, उसको हमने विदाउट ट्यूशन फी टीच किया, तो ये हमारी एक्टिविटी तो हुई और लीगल एक्टिविटी भी है। इससे हमें क्या होगा, सेटिस्फेक्शन मिलेगी, हमारी वेल्थ इंक्रीज नहीं होगी क्योंकि हमने उससे कोई फीस वगैरह चार्ज नहीं की। बेटा बात समझ आ गई इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज में। अच्छा आगे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है आपका ऑब्जेक्टिव एंड फंक्शन ऑफ बिजनेस। फर्स्ट टॉपिक है आपकी बुक का कि किसी भी बिजनेस के मकासद क्या हैं, क्या ऑब्जेक्टिव हैं, लोग बिजनेस क्यों करते हैं, उनका क्या ऑब्जेक्टिव होता है बिजनेस करने का, तो जरा रिकॉल करें। तो ऑब्जेक्टिव्स हम लोग डिस्कस कर रहे थे, ठीक है, तो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव है बिजनेस का प्रॉफिट ऑब्जेक्टिव या प्रॉफिट मोटिव। किसी भी बिजनेस का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो प्रॉफिट कमाना है। जैसा कि मैंने बिजनेस की डेफिनेशन में आपको काफी डिटेल में एक्सप्लेन किया कि बिजनेस का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, बेटा पैसा कमाना। और बिजनेसमैन कौन होता है, वो शख्स जो कि प्रोडक्शन करता है गुड्स एंड सर्विसेज की, ठीक है, या फिर वो शख्स जो कि ट्रेडिंग करता है, बनी बनाई चीजें परचेज करता है और आगे सेल करता है। तो आपकी बुक में भी इस चीज को एक्सप्लेन किया गया है कि बिजनेसमैन सर्च करता है प्रॉफिटेबल चैनल्स टू इन्वेस्ट देयर कैपिटल फॉर द अर्निंग प्रॉफिट, ठीक है, तो वो ऐसे चैनल्स को ढूंढता है जहां पे वो अपना पैसा इन्वेस्ट कर सके और पैसे कमा सके। अच्छा, फिर आपने बिजनेस तो करना है लेकिन आपने कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं करनी जो आपके माशरे के लिए हार्मफुल हो, ये चीज भी आपकी बुक में डिस्कस की गई है। प्लस कुछ और पॉइंट्स आपकी बुक में डिस्कस किए गए हैं, मैं उनको आपके सामने एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे कि आपने बिजनेस करना है तो प्रॉफिट कमाना है, प्रॉफिट कितना होना चाहिए, रीजनेबल प्रॉफिट होना चाहिए, अनड्यू प्रॉफिट नहीं होना चाहिए, ठीक है, आपने एक्स्ट्रा प्रॉफिट नहीं कमाना। अच्छा, जब बिजनेस किया जाता है तो ये क्या करता है, बिजनेस की वजह से जो बिजनेस का ऑनर है उसकी पर्सनल नीड्स फुलफिल होती है, इन अदर वर्ड्स उसको एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं। इसी तरह उसके बिजनेस में जो काम करने वाले लोग होते हैं उनको एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं। बिजनेसमैन के अंदर एक जज्बा पैदा होता है कि वो हार्ड वर्क हो, हार्ड वर्किंग करें, ठीक है, हार्ड वर्किंग का जज्बा पैदा होता है, ठीक है, एंड देन वो अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए कोशिश करता है, दिन रात एक करता है कि वो ज्यादा से ज्यादा पैसा कमा सके। और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट के बिजनेस जो है वो रिस्की हालात हैं, रिस्की हालात का जरिया है। एंड लास्ट वन इज इट इंक्रीज द नेशनल इनकम। बिजनेस जो है ये किसी मुल्क की इनकम इंक्रीज करता है। कैसे इनकम इंक्रीज करता है, फॉर एग्जांपल जब बिजनेस होता है तो अभी मैंने आपको बताया कि बिजनेसमैन के लिए एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिलती है, उसकी पर्सनल इनकम इंक्रीज होती है। इसी तरह जो एम्प्लॉयज है वो काम कर रहे हैं उनकी पर्सनल इनकम इंक्रीज होती है। जब हर एक की इनकम इंक्रीज होती है तो इन इनकम को जब कंबाइन किया जाता है तो उसको हम नेशनल इनकम कहते हैं। तो हमारे मुल्क की नेशनल इनकम इंक्रीज होती है और नेशनल इनकम इंक्रीज होने की वजह से, बिजनेस होने की वजह से हमारा मुल्क में इकोनॉमिक डेवलपमेंट आती है, इकोनॉमिक ग्रोथ होती है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है सोशल सर्विसेज। बिजनेसमैन जब बिजनेस करता है तो ये क्या करता है, यूज करता है मॉडर्न टेक्नोलॉजी को। मॉडर्न टेक्निक्स क्यों यूज करता है, ताकि उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन लो हो। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन लो होगी तो उसको क्या फायदा होगा, उसको वो ज्यादा प्रॉफिट कमाएगा, ठीक है, और उसके बाद जो गुड्स को बनाएगा वो किसके लिए बनाएगा। हम हेडिंग एक्सप्लेन कर रहे हैं सोशल सर्विसेज। जब वो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करेगा बिजनेसमैन, तो ये बेनिफिट किसके लिए होगा, ये हमारी सोसाइटी के लिए बेनिफिट होगा। तो एक किस्म की ये सोशल सर्विसेज हैं जो कि बिजनेसमैन बिजनेस के थ्रू हमारे
हमारी सोसाइटी को प्रोवाइड करता है। तो इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, ठीक है, वो पॉइंट्स मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि सप्लाई की जाती है क्वालिटी गुड्स टू द सोसाइटी, ठीक है। फिर जो गुड्स सोसाइटी को प्रोवाइड की जाती हैं वो अकॉर्डिंग टू डिमांड होती हैं, कस्टमर की डिमांड होती है, जिस तरह की कस्टमर की डिमांड होती है उस तरह की चीजें बनाकर सेल की जाती हैं। फॉर एग्जांपल लेटेस्ट डिजाइन एंड फैशन की चीजें, जो जिस चीज की मार्केट पर डिमांड होगी बिजनेसमैन वही चीजें प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। फिर उन चीजों को प्रोड्यूस करके वो अपने मुल्क के तमाम इलाकों में पहुंचाने की कोशिश करेगा बाय द मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है। और उसके बाद प्राइस की बात की गई है कि गुड्स की प्राइस लो होनी चाहिए ताकि सोसाइटी को बेनिफिट हो। एंड देन लास्ट वन वो कह रहे हैं कि कल्चरल एक्टिविटीज को प्रमोट किया जाए, ठीक है। एंड देन नेक्स्ट हेडिंग बेटा क्या हो सकती है, एम्प्लॉयमेंट। बिजनेस जो है ये एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करता है, जहां पर बिजनेस होते हैं वहां पर एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज होती है। अब एम्प्लॉयमेंट किन किन लोगों को मिल सकती है, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं डिस्कस कर चुका हूँ ऑनर्स को, जो बिजनेसमैन होते हैं उसको, फिर जो इंडस्ट्री में लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, वर्कर्स जो हैं, लेबर्स जो हैं, उनको एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी होती है। फिर हर बिजनेस में मुख्तलिफ तरह के एक्सपर्ट्स होते हैं, कुछ प्रोफेशनल लोग होते हैं, ठीक है, उन लोगों को एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं। फिर अभी मैंने बात की कि गुड्स को आपने मुख्तलिफ एरिया में कंट्री के मुख्तलिफ एरिया तक पहुंचाना है, इन एरियाज में पहुंचाने के लिए आपको ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत है। तो जो ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करते हैं उन लोगों को एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिलती है। फिर बिजनेस में मुख्तलिफ तरह के मिडल मैन होते हैं, एजेंट्स होते हैं, ट्रेडर्स होते हैं, ठीक है, इसी तरह बैंकिंग सेक्टर वाले होते हैं, इंश्योरेंस कंपनीज वाले होते हैं, इन सब लोगों को भी बिजनेस की वजह से एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिलती है, ये लोग भी पैसा कमा सकते हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट हेडिंग इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट क्या है, देखें जब भी इन्वेस्टमेंट की जाती है तो इन्वेस्टमेंट की कुछ मेथड्स होते हैं, उन मेथड्स की बात की जा रही है यहाँ पर कि मालिक अपना बिजनेस जब करते हैं तो वो उसकी इक्विटी को हम क्या कहते हैं, ऑनर्स इक्विटी कहते हैं, यानी ऑनर्स इक्विटी जो है वो मालिक की इन्वेस्टमेंट हो गई। इसी तरह अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं तो आप किसी कंपनी के शेयर्स परचेज कर लें, ठीक है, डिबेंचर्स एक ऑप्शन होती है, आप डिबेंचर्स कंपनी इशू करती हैं, आप वो परचेज कर लें, कंपनी को लोन दे दें, ये भी आपकी एक तरह की इन्वेस्टमेंट है। फिर मैंने फॉर्म्स ऑफ बिजनेस डिस्कस की थी, सोल ट्रेडरशिप, ठीक है, वाई मालिक जो है वो बिजनेस में इन्वेस्ट करता है, इसी तरह पार्टनरशिप, मिनिमम 2 एंड मैक्सिमम 20 पीपल मिलकर अपने एग्रीमेंट के मुताबिक टर्म्स एंड कंडीशन डिसाइड करके वो बिजनेस करते हैं, जिसको हम पार्टनरशिप कहते हैं। इसी तरह इस्लामिक मोड ऑफ फाइनेंसिंग में मुशारका और मुदारबा भी आ जाता है, इसको जाके मैं आगे डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। अच्छा, नेक्स्ट हेडिंग नेशनल इंटरेस्ट की वो बात कर रहे हैं। नेशनल इंटरेस्ट का मतलब है कौमी मुफाद। तो कुछ बिजनेस इस व्यू से स्टार्ट किए जाते हैं कि हमने अपने मुल्क के निजाम को, मुल्क के डिफेंस सिस्टम को हमने मजबूत बनाना है, ठीक है, और डिफेंसिव सिस्टम को हमने इम्प्रूव करना है। तो ऐसे जितने भी बिजनेस होते हैं, फॉर एग्जांपल असला बनता है, वेपन्स बनाते हैं डिफेंस पावर को इंक्रीज करने के लिए, तो ऐसे जितने भी एक्टिविटीज होती हैं वो एक्टिविटीज स्ट्रिक्ट सुपरविजन ऑफ गवर्नमेंट होती हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट हेडिंग है बेटा इकोनॉमिक डेवलपमेंट। अच्छा, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात की जा रही है तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट किसी भी बिजनेस से जिस इलाके में, जिस मुल्क में बिजनेस ज्यादा होता है, बिजनेस की एक्टिविटीज एक्सटेंड होती है, वहां की डेवलपमेंट इकोनॉमिक डेवलपमेंट की रेट हाई होता है। फॉर एग्जाम्पल इकोनॉमिक डेवलपमेंट में क्या क्या चीजें आ जाती हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की मदद से आप क्या कर सकते हो, बिजनेस की मदद से आपकी नेशनल इनकम इंक्रीज होती है, मैं डिस्कस कर चुका, इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज आपको मिलती हैं, मैं ये भी आपसे डिस्कस कर चुका हूँ, एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, जब एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी मिलती है तो लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बेहतर होता है। फिर हमने गुड्स की बात की कि
इस सोसाइटी में सर्विसेज जो प्रोवाइड की जाती हैं, ये जो गुड्स एंड सर्विसेज हैं ये सोसाइटी को प्रोवाइड की जाती हैं, तो आपके मुल्क में हर जगह गुड्स की अवेलेबिलिटी होती है। एंड देन लास्ट में एक पॉइंट डिस्कस किया गया, फेवरेबल बैलेंस ऑफ पेमेंट। फेवरेबल बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होता है कि आपकी इम्पोर्ट जो है वो एक्सपोर्ट के मुकाबले में कम होनी चाहिए, आप चीजें एक्सपोर्ट ज्यादा करें और इम्पोर्ट कम करें, यानी बाहर मुल्क से जो फॉरेन करेंसी है वो आपके मुल्क में ज्यादा आनी चाहिए और आपके मुल्क की करेंसी बाहर कम जानी चाहिए। इसे हम कहते हैं फेवरेबल यानी पॉजिटिव बैलेंस ऑफ पेमेंट। तो इन तमाम चीजों की वजह से क्या होता है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट होती है। देन नेक्स्ट पॉइंट है इनोवेशन। इनोवेशन का मतलब है न्यू टेक्नोलॉजी, न्यू एंड मॉडर्न मेथड्स को यूज करके कोई चीज मार्केट में नई लेकर आना। अब देखें टेक्नोलॉजी की वजह से आए दिन मोबाइल फोन में नए नए फीचर्स आ रहे हैं, नई नई एप्स आ रही हैं, जिसकी वजह से पुरानी टेक्नोलॉजी की डिमांड कम हो रही है और न्यू टेक्नोलॉजी की डिमांड ज्यादा हो रही है। ठीक है, तो इनोवेशन का मतलब होता है कि आप बिजनेस में कुछ ऐसे मेथड यूज करें, कुछ ऐसी टेक्निक यूज करें जो कि ऑलरेडी जो चीजें बिजनेस में है उनसे वो हट कर हों, ताकि आपका कस्टमर आपकी तरफ अट्रैक्ट हो। तो यूज ऑफ टेक्नोलॉजी नेक्स्ट हेडिंग है बेटा। तो अगर आप टेक्नोलॉजी यूज नहीं करेंगे तो आपका बिजनेस ग्रो नहीं करेगा, बिजनेस ग्रो नहीं करेगा तो आपको प्रॉफिट नहीं होगा, प्रॉफिट कमाने के लिए आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी यूज करना लाजमी है। नेक्स्ट हेडिंग है ऑप्टिमम कॉम्बिनेशन। ऑप्टिमम कॉम्बिनेशन को मैं इस तरह डिफाइन करूंगा कि ऑप्टिमम कॉम्बिनेशन ऑफ रिसोर्सेज है, यानी आपको अवेलेबल जितने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है जो कि आप प्रोडक्शन करते हुए यूज करते हैं, लैंड लेबर कैपिटल ऑर्गेनाइजेशन। इकोनॉमिक्स में आपको टीचर्स ने पढ़ाया होगा कि चार तरह के फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, आपको जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन अवेलेबल हैं आपने उनको मैक्सिमम यूज करना है। मैक्सिमम यूज करके आपने प्रोडक्शन की कॉस्ट को लो करना है ताकि आपका प्रॉफिट इंक्रीज हो सके। इसे हम कहते हैं ऑप्टिमम कॉम्बिनेशन ऑफ यूज ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, अवेलेबिलिटी ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। नेक्स्ट हेडिंग है सेल फंक्शन। देखिए बेटा, जब तक आप के बिजनेस में सेल्स नहीं होंगी चीजें, ठीक है, आपका सेल फंक्शन नहीं होगा, आप गुड्स बनाते हैं कोई फायदा नहीं, आपको प्रॉफिट नहीं आएगा। प्रॉफिट कब स्टार्ट होता है, जब आपकी चीजें सेल होती हैं। इसलिए सेल्स बहुत इंपॉर्टेंट है और सेल्स को करने के लिए आप डिफरेंट मेथड्स यूज करते हैं, एडवर्टीजमेंट यूज करते हैं, लोगों को अपनी प्रोडक्ट के बारे में अवेयर करते हैं, बताते हैं कि ये एक प्रोडक्ट है, ये अच्छी प्रोडक्ट है, क्वालिटी प्रोडक्ट है। लोग जब यूज करते हैं तो आपकी प्रोडक्ट सेल होती है। अगर आपके बिजनेस में सेल फंक्शन नहीं है तो आपका बिजनेस कामयाब नहीं हो सकता। नेक्स्ट हेडिंग है बेनिफिट फॉर एम्प्लॉय। अच्छा, मुख्तलिफ तरह के एम्प्लॉयज को बेनिफिट दिए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जो एम्प्लॉय अच्छा काम कर रहा है उसको बोनस की फैसिलिटी दी जाती है, अगर उसने एक्स्ट्रा टाइम लगाया अपने काम को करते हुए तो उसको ओवर टाइम की पेमेंट की जाती है, फिर हाउस रेंट अलाउंस दिया जाता है, मेडिकल फैसिलिटी दी जाती है और स्कूलिंग फैसिलिटी दी जाती है। इस तरह के मुख्तलिफ बेनिफिट दिए जाते हैं एम्प्लॉय को। तो ये बेनिफिट एम्प्लॉय को कैसे मिलते हैं, बिजनेस की वजह से ही मिलते हैं। फिर ट्रेनिंग की बात की है, देखें जो ट्रेन लोग होते हैं वो ज्यादा अच्छा बिजनेस में चीजों को कर सकते हैं, ठीक है। जो अनस्किल लोग होते हैं वो बिजनेस को इतना अच्छे तरीके से हैंडल नहीं कर सकते, इसलिए ऑर्गेनाइजेशन में जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करते हैं तो वहां पर आपको प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है। ट्रेनिंग का फायदा क्या होता है कि आपके एम्प्लॉयज ज्यादा एफिशिएंटली और ज्यादा एक्टिविटी काम करते हैं, ठीक है। इसी तरह अगर मैं बात करूँ बैंकिंग सेक्टर में एमटीओ को वो लेते हैं जिन्होंने मास्टर्स डिग्री की होती है, एज अ मैनेजमेंट ट्रेनिंग ऑफिसर को जाते हैं तो उनको वो एक साल की ट्रेनिंग कराते हैं और उस ट्रेनिंग के बाद वो जिस भी डिपार्टमेंट के लिए सूटेबल होते हैं उस डिपार्टमेंट में उनको भेज दिया जाता है, तो विदाउट ट्रेनिंग नहीं की जाती। इस तरह आर्मी में देखें, जो लोग आर्मी में सेलेक्ट होते हैं उनको भी एक साल की पहले ट्रेनिंग दी जाती है, देन उनको फिर वर्किंग फील्ड में लेकर आया जाता है। तो ट्रेनिंग किसी बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, नेक्स्ट हेडिंग मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, बेटर लिविंग स्टैंडर्ड। लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बेहतर होता है, ठीक है, जब बिजनेस होता है तो लोगों को एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, जब एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं तो लिविंग स्टैंडर्ड लोगों का बेहतर होता है, लोग खुशहाल होते हैं, ठीक है। अच्छा, देन उसने कहा यूज ऑफ रिसोर्सेज, तो ये ऑलरेडी एक्सप्लेन हो चुका है ऑप्टिमम कॉम्बिनेशन में यूज ऑफ रिसोर्सेज, आपने रिसोर्सेज को बेहतर यूज करके मैक्सिमम
प्रोडक्शन करनी है, ठीक है, और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम होनी चाहिए ताकि आपको प्रॉफिट ज्यादा हो। तो ये हेडिंग भी एक्सप्लेन हो चुकी है। लास्ट हेडिंग है फेवरेबल बैलेंस ऑफ पेमेंट। फेवरेबल बैलेंस ऑफ पेमेंट का मतलब भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि आपकी इम्पोर्ट कम होनी चाहिए और आपकी एक्सपोर्ट ज्यादा होनी चाहिए ताकि आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट फेवरेबल हो। अच्छा बेटा, ये तो आज मेरा फर्स्ट लेक्चर था और मुझे आज लाइट ने बहुत काम किया, बार बार नेट भी डिस्कनेक्ट हो रहा था, तो ये दो तीन सिटिंग में मैंने जाके इसको कंपाइल किया है, ठीक है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि नेक्स्ट टाइम इससे ज्यादा बेहतर अंदाज में आपको एक्सप्लेन कर सकूंगा। और दूसरी बात बेटा, एक बात याद रखते हैं, नमाज पढ़ा करें, ठीक है, और अल्लाह से मदद मांगा करें। बगैर अल्लाह की मदद के आप कामयाब नहीं हो सकते। दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको और हमारे मुल्क में ये जो वबाई आफत आई हुई है, अल्लाह ताला हमको, तमाम मुसलमानों को, तमाम लोगों को इस वबाई आफत से महफूज रखे और जल्द अज जल्द इस कोरोना वायरस का खात्मा हो। बाकी ये है कि इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट डे अपलोड कर दूंगा। दुआ में याद रखें। थैंक यू सो मच।